जतिमानस आप स्वागत करुँचे आज गोटे नुआ ब्लॉग को होप करुँचे आप निहाती भलरे थे। तो आज गोटे बहुत सहज उपाय बनवार बिरयानी रेसिपी शेयर करी जब भल लगे निहाती सब्सक्राइब करें मो चैनल को। तो गाइस देखो बर्तमान फास्ट आम आप जो पियाज को प्रथम आम फ्राए करवा प्रथम किसी तेल ऐड करी तेल गरम होगापर पियाज को पकाइली पियाज को छोट छोट पीस काटिदेवे और देखो बर्तमान पियाज पूरा लाइट ब्राउन होगा पर्यटन फ्राए करवा जल्दी हाँपे लुण मिसईदे मुझे लुण मिसाईदेली आप ध्यान देते गैस फ्लेम कम रखि थे कारण बहुत जगह पोड़ी जापे तो से ध्यान देवे। तो गाय देखते बर्तमान यह होची देख बर्तमान कलर भी चेंज हो गला आटे समय आम बनवा। तो देखो गाइज बर्तमान यह होची तो गाइज बर्तमान यहाँ पूरा पूरी हो गला देखु। तो एक आम गोटे प्लेट को काढ़ी देती तो देखो बर्तमान गोटे प्लेट को काढ़ी देती। तो यापर आम से कुकर रे बर्तमान आ टिके तेल पकाई आगो को प्रोसेसटा करवा। तो देखो बर्तमान टे तेल ऐड करदेली। तो गाइज देखो बर्तमान मुझे तेल गरम हाँ वेट करवा। एबे देखो मुझे जो गरम मसला जी सब रहा गोलमरीच डालचीनी तेजपत्र अलैच इत्यादि सब पकईदेली आपको भी किसी समय फ्राए करवा जो फ्राए हो। तो देखो गाइज यह रेडी हो गला बर्तमान मुझे बाकी थी जो कटा पियाज ताकू भी ऐड करदेवी। तो गाइज देखो बर्तमान ताकू भी ऐड करदेली बर्तमान ताकू समय फ्राए करी। तो गाइज देखु बर्तमान फ्राए कर समय तो देखो गाइज आपको टिके समय आम फ्राए करवा रंग चेंज हाँपाई। तो देखो बर्तमान मुझे 1.5 स्पून अदा रसुण पेस्ट ऐड कली आपण चिकेन क्वांटिटी अनुसार ऐड करेंगे। तो देखो गाइज बर्तमान आपको आम एमती कषा टे कंचा अंश कटापी आम एमती कषा। तो बर्तमान मुझे करुँची। तो देखो गाइज बर्तमान कषा चलती बर्तमान मुझे कौन करी ना देखो ये पूरा हो गला। तो गाइज देखो मसला तेल छाड़ा बर्तमान मुझे कटा होता टमाटो ऐड करुँची। देखो गाइज मुझे कटा होता टमाटो भी ऐड करदेली। तो देखो गाइज टमाटो भी बर्तमान आम फ्राए करवा। तो देखो गाइज बर्तमान मैं टमाटो भी किसी समय फ्राए करुँची। देखो टमाटो बर्तमान हो गला बर्तमान ए किसी सुखा मसला जमीक गोलमरीच गुंड चिकेन पाउडर बिरयानी मसाला धनिया गुंड जीरा गुंड इत्यादि सब मुझे ऐड करदेली। तो देखो गाइज बर्तमान ऐड करदेली एवं ऐड कला भलसे ध्यान देवे आप गैस फ्लेम कमेदेवे ना बहुत शीघ्र तले लग जापे एवं टेस्ट भी भल आसना। तो निहाती आप ध्यान दीजिए सेटा। तो बर्तमान देखो मुझे किसी समय पानी ऐड करी देखो मुझे पानी ऐड करची। बर्तमान मसला बहुत समय धरी 5 मिनट 10 मिनट धरी आम भलसे कषा कहीं जो मसला ठीक से न हुए ताले टेस्ट भी भल आसना। तो बर्तमान मुझे हलदी ऐड कली देखो गाइज हलदी ऐड करदेली। बर्तमान देखो गाइज हलदी में ऐड करदेला बर्तमान किसी समय चलेबी एवं आउ टे पानी भी एड करची कहीं मसला भलसे हाँपाई मझे मझे पानी भी ऐड करता है गैस फ्लेम को कमी पानी भी देखो गाइज मैं ऐड करची कंचा लंका मुझे पकईली बहुत बढ़िया टेस्ट आसला गाइज। तो आप निहाती ट्राए करूँ कंचा लंका मो सुखला लंका प्रिफर करे ना कहीं सुखला लंका देहपाई भी हेल्थ भी भल नुहे। तो सब से आप कलर ऐड करेंगे तो ठीक अच्छे मुझे ऐड कर कहीं मो पाखे नाला तो जहाँ भी था मुझे ही करी। देखो गाइज बर्तमान मुझे स्वाद अनुसार लुण ऐड कली एक्चुअली मुझे अधिक लुण खाया पसंद करते। तो सो आपण मैंने आपण इच्छा अनुसार लुण ऐड करूँ। तो गाइज देखो बर्तमान मुझे लुण ऐड कर देची मसला टे समय कषा जिते आप मसला कषे तार फ्लेवर भी बहुत बढ़िया आसता है। तो बर्तमान देखो मुझे किसी धनिया पत्र ऐड कली कंचा धनिया पत्र ऐड कली। देखो गाइज
बर्तमान गाइज मु जो फ्राए करथिली पियाज ताकू भी ऐड करूची किछि मु रखिछि गार्निशिंग रे यूज करबी बर्तमान मु था भी ऐड कर देली देखंतु गाइज तो देखो गाइज बर्तमान मसला हो गलानी तेल भी मसला बाहर बर्तमान मु जो चिकन रखी मु से चिकन को ऐड कर दूची आपण भी आपण जति क्वांटिटी चिकन आनते मु आनथली 600 ग्राम चिकन तो मैं ताको भी ऐड कर देली देखो गाइज तो देखो गाइज चिकन ऐड कर सारा परे तो बर्तमान चिकन टिके हो गला पर मैं किछि लेंबू चिपुड़िली एमती लेंबू चिपुड़े आप जो मंजीटा तले पड़ो ना तो निहाती एमती ट्राए करूँ लेंबू चिपुड़िया तो देखो किसी लेंबू चिपुड़ी देली बर्तमान देखो मांस भी पाखापाखि होगा लगे तो आम कि समय एमती फ्राए कषा जो मांस तार पानी छाड़ी ना से आम भलसे कषा बर्तमान देखो एपट जो बासमती राइस ताकू भी रखी एक्चुअली देखो गाइज मैं तेल रिफाइन ऑयल आ किछि डालचीनी गोलमरीच तो अढ़ाई इत्यादि नहीं स्वाद अनुसार लुण देकी मुझे समय फ्राए कर फुटेबी तो देखो गाइज देखो मांस भी हवा पर हो गला तो देखो पानी भी छाड़ी सारा तेल भी बाहर तो बर्तमान आम से जो मु भात हो जाता बासमती ताकू मुझे ऐड करुँची देखु तो गैस फ्लेम कमे दे आप ऐड करेंगे देखो मुझे सब ऐड करुँची देखु तो गाय देखो बर्तमान मुझे सब भात ऐड करदेली बर्तमान तापर जो रखी थी फ्राए कर पियाज ताकू भी पकईदेवी देखो गाइज बर्तमान आउ जो बाकी था धनिया पत्र ताकू भी ऐड करदेवी गार्निशिंग देखो गाइज बहुत सुंदर भी देखा जाउची तो आप निहाती घर ट्राए करूँ बर्तमान मुझे किसी पानी दे सीटी देवाई छाड़देवी आप गोटे सीटी देवे बेसी देवे ना क्या अलरेडी आम मांस कषि देते भात भी हो जाता तो गोटे सीटी देवे से परफेक्ट हो तो गाय देखो मुझे गोटे सीटी भी दे देती तो होप कर निहाती आशा कर निहाती वीडियो लाइक करेंगे वीडियो देखुवर धन्यवाद थैंक यू एभली मो वीडियो देखु था सब्सक्राइब करूँ।